नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। अक्सर मौसम में बदलाव के साथ हमारी सेहत में भी बदलाव होते हैं। ऐसे में गले में खराश, गले में दर्द, खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां हम सभी को हो जाती हैं। वहीं इस समय अगर आप भी गले की खराश या गले के दर्द से परेशान हैं, तो हम आपके लिए कुछ घरेलू नुस्खे लेकर आए हैं। अपना ये घरेलू उपाय। अगर गले में खराश है तो इसके लिए आप 1/4 नमक को लेकर गर्म पानी में मिलाकर पानी से 3 से 4 बार गरारे करें। ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल जैसे गुण होते हैं और गले की खराश में इसे पीने से लाभ होता है। इसी के साथ गले की सूजन भी कम होती है। वहीं सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने से कई फायदे मिलते हैं।